हेलो फ्रेंड्स, गाड़ी चलाते समय अगर आपकी गाड़ी के फ्रंट शीशे पर धूल या मिट्टी आ जाती है तो उस समय जैसे ही आप अपनी गाड़ी के वाइपर को ऑन करते हैं तो आपके गाड़ी के वाइपर तो ऑन हो जाते हैं, लेकिन गाड़ी के वाइपर के नोब में कचरा फंसने की वजह से पानी बाहर नहीं आ पाता, जिसकी वजह से गाड़ी का शीशा भी साफ नहीं हो पाता। तो फ्रेंड्स, वाइपर की नोब को ठीक करने का बिल्कुल आसान सा तरीका होता है। जैसे कि आपको आपकी गाड़ी के बोनट पर कुछ इस तरह से गाड़ी के वाइपर की दो नोब दिखाई दे रही होंगी। इसके अलावा आपको दोनों नोब के बीच में कुछ इस तरह से दो छेद दिखाई देंगे। आपको बिल्कुल पतली लोहे की तार लेकर इन दोनों नोबों के बीच में दिखाई दे रहे बिल्कुल बारीक से दो छेदों के बीच में फंसे हुए कचरे को साफ करना होता है। उसके बाद जैसे ही आप गाड़ी के वाइपर की नोब में फंसे हुए कचरे को साफ कर देते हैं तो जैसे ही आप अपनी गाड़ी के वाइपर को ऑन करते हैं तो वाइपर चलने के साथ साथ पानी भी बाहर आ जाता है।